तो नमस्कार, आज मैं आप लोगों को न्यू सिस्टम असेंबलिंग कैसे करते हैं वो बताएंगे। ये ग्राफिक कार्ड है, प्रोसेसर, मदरबोर्ड गीगाबाइट का 610, ये कैबिनेट है। तो सबसे पहले मदरबोर्ड निकाल लेते हैं। यहाँ पे ये सील देख लें आप। देखिए दोस्तों, नेट की ये प्रोसेसर निकल रहा है i5। ये प्रोसेसर है, कौन सा प्रोसेसर है ये? i5 12 जनरेशन। ये देखो कंपनी का रुपया सामान खराब हो गया। मदरबोर्ड में प्रोसेसर कैसे लगाते हैं, यहाँ से ये ओपन कर लेते हैं। अब ये आपको कट दोनों देखना है। ये दोनों कट मिल जाएं, उसके बाद यहाँ से ये निकाल लेंगे। मैं इसको ऊपर फैन लगा देता हूँ। बोलो। ये 512 GB NVMe SSD है, जो कंप्यूटर को 35 गुना फास्ट चलाती है। और ये 8 GB रैम DDR4 2666 मेगाहर्ट्ज़ SSD लगाते हैं इसमें यही वाली SSD लगती है। हाँ, NVMe। यहाँ पे ये लोग पे निकाल लेते हैं। यहाँ पे रैम है। पलटा निकले न पलटे देखिए। तो इधर से खोला जाता है गाइस। ये अल्टरनेटर दिया रहता है कैबिनेट का, कैबिनेट के साथ जो आता है। यहाँ पे तो जब तक हम इसे असेंबल कर लेते हैं, आप चैनल को लाइक कर दिए। कैबिनेट में SMPS लगाते हैं हमेशा। SMPS पर साइड लगाना है, जिस साइड से लोगो लगा रहे। यानी ये पूरा सिस्टम जो है ये ज़ेब्रोनिक का बन रहा है। इसकी मदरबोर्ड की पट्टी है। मदरबोर्ड फिर भी होता है।
है। i5 12 जनरेशन। सबसे पहले हम आपको ये कैबिनेट है, इसी के अंदर हमारा सारा मदरबोर्ड वगैरह, ठीक है। और हमारा मदरबोर्ड ये है, अभी हमारा i5 12 जनरेशन का प्रोसेसर है, और ये हमारी 8 GB का रैम है, ठीक है। और इसमें लगाएंगे ग्राफिक कार्ड 2 GB है ये, ठीक है। और ये NVMe SSD लगाएंगे, जो कि सिस्टम को 35 गुना फास्ट करेंगे, ठीक है। और 220 ये हो गया कैबिनेट का आगे, जो कि सारे मदरबोर्ड को ये पावर देता है। हमने कट कर दिया। आज हम नया कैबिनेट यानी कि CPU रेडी करने जा रहे हैं। i5 ठीक है। और हमारा मदरबोर्ड ये है, अभी ऐसे अनबॉक्स करेंगे। और ये हमारा i5 का प्रोसेसर है, और ये हमारी 8 GB का रैम है। ये 24 पिन यहाँ पे लगानी है इस कट को देखते हुए। उसके बाद ये 12 वोल्ट की सप्लाई यहाँ पे लगा देनी है, प्रेस कर दो लग जाएगा। उसके बाद यहाँ पे एक USB के लिए है, एक IDO के लिए है। इन सब पे लिखा रहता है। यहाँ पे लिखा रहता है, मदरबोर्ड में भी लिखा रहता है। अब आप यहाँ पे देख लो कि आपके मदरबोर्ड में कहाँ पे है। यहाँ पे सीधा ये रहा USB के लिए, यहाँ से सीधा प्रेस कर दो लग जाएगा। IDO के लिए अब ढूंढ लो, ये रहा हमारे में। अब यहाँ पे एक रिस्टार्ट के लिए हार्ड ड्राइव LED के लिए है, ये ऑन के लिए है, ये रिस्टार्ट के लिए है, ये पावर LED के लिए 2 वायर। यहाँ पे लिखा रहता है, ये जो पहला होता है वो पावर LED के लिए होता है, उसके पीछे हार्ड ड्राइव LED के लिए होता है, उसके पीछे रिस्टार्ट के लिए होता है। अब इसे पूरा पैक कर देते हैं। तो इसमें i5 का लोगो लगा देते हैं। जो कि किसी भी डिब्बे में यहाँ साइड में प्रोसेसर पावर लगा लेते हैं सिस्टम में। ये VGA केबल आपको ग्राफिक में लगाना नहीं तो आपको डिस्प्ले दिखने को नहीं मिलेगा। पावर ऑन चालू कर लेते हैं। चलिए डिस्प्ले आ चुका है। ऐसे ही टेक्निकल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और अगली वीडियो में बताएंगे विंडो कैसे इंस्टॉल करते हैं।